तो आपके साथ में कभी ऐसा हुआ है कि आप कोई संडे राइड पे गए और वहां पे आपको 3 करोड़ की बाइक दिख जाए? भाई साहब देखो, जैसे कि आपको पता होगा कि यार अपन फिनिक्स से आ रहे थे, तो उसके एक दिन बाद ही भाई था भाई 15 अगस्त। उसके लिए भाई सेलिब्रेट करते हुए 15 अगस्त की भाई राम राम आपको। और यार मैं बोल रहा था कि यार अपन जाते क्यों यार 15 अगस्त की राइड पर, क्योंकि यार मुझे पता था भाई 15 अगस्त की राइड पर बाइक तो आती है ना, तो फिर अपन जल्दी जल्दी जाने लगते। भाई मेरे को वहां पे जाके भरोसा ही नहीं होता, क्योंकि मैं वहां जाके खड़ा होता हूँ ना, तो भाई मुझे बाइक दिखती एकदम खतरनाक क्रेजी बाइक CBR भाई 50 भाई इतनी क्रेजी लग रही थी ना यार। फिर वो देखता हूँ ना मैं वहां पे, तो एक और आ जाती भाई CBR 650, तो यार क्या प्यारी लग रही थी भाई। इनका डुओ तो देखो भाई क्या तगड़ा यार। फिर मैं थोड़ी देर और खड़ा होता हूँ तो एक प्यारी बाइक आती है भाई, देखो भाई पूरी ट्रैक के लिए बनी हुई है ये तो। और यार वहां पे मैं थोड़ी देर खड़े ही होता हूँ, तो उसके बाद मैं धीरे धीरे करके यार वो बोल रहे होते भैया कि यार और बाइक है यार ये, तो लाइक करना मत भूलना भाई। नेक्स्ट व्लॉग में भाई आपको सारी बाइकें बताने वाला हूँ 3 करोड़ की। तो